أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى وبينات من الهدى والفرقان الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا كل شيء خلقناه بقدر مسلمین گرامی دوستو اور ساتھیو آج آپ کے سامنے جو آیت پڑھی گئی ہے یا جس آیت کا انتخاب ہوا ہے یہ 27ویں پارے کی ایک سورہ سورۃ القمر ہے اور اس کی ایک آیت ہے انا کل شیئن خلقناہ بقدر 27 اور 28 پارے بھی ہو چکے ہیں بلکہ یہاں تو قرآن ختم ہونے کے قریب ہے آدھا پارہ باقی ہے انشاءاللہ ہم نے آج جو انتخاب کیا ہے وہی آیت ہے جس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ انا کل شیئن خلقناہ بقدر کہ ہم نے ہر چیز کو اندازے کے مطابق پیدا کیا ہے اور کہا وَخَلَقَ كُلَّ شَيْءٍ فَقَدَّرَهُ تَقْدِيرًا اللہ تبارک و تعالی نے ہر چیز کو اندازے کے ساتھ پیدا فرمایا ہے۔ میرے بھائیو آج ہم جس مسئلے پر یا جس موضوع پر کچھ بات کرنا چاہ رہے ہیں وہ تقدیر کا مسئلہ ہے، ایک نازک ترین مسئلہ ہے۔ اس سلسلے میں کتاب و سنت میں جو بنیادی اور اہم باتیں وارد ہیں وہ انشاءاللہ میں واضح کرنے کی کوشش کروں گا۔ آپ سے بھی ادباً گزارش ہے کہ آج آپ تھوڑی توجہ یہاں ہوا کرنے کے بجائے بغور ذرا سا توجہ رکھیں گے تو انشاءاللہ باتیں سمجھ میں آئیں گی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا انا کل شیئن خلقناہ بقدر، قرآن مجید کی ایسی بہت ساری آیتیں ہیں جہاں یہ بات بتائی جا رہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر چیز کو اندازے کے مطابق پیدا کیا ہے۔ ایمان بالقدر، یہ چھ چیزوں پر ایمان لانا جو ہم کہتے ہیں نا ارکان ایمان، ان میں سے ایک ہے اچھی بری تقدیر پر ایمان رکھنا۔ خیر القدر پر بھی ایمان ہونا چاہیے اور شر القدر پر بھی ایمان رکھنا چاہیے۔ عبداللہ ابن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا كتب اللہ مقادر الخلائق قبل ان يخلق السماوات والارض بخمسین الف سنہ۔ حدیث پر غور کریں آپ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے مخلوقات کی تقدیر کو زمین و آسمان کے پیدا ہونے سے 50,000 سال پہلے لکھ دیا۔ یعنی مخلوقات کی تقدیر کو، زمین و آسمان ابھی پیدا نہیں ہوئے ہیں، زمین و آسمان ابھی بنے نہیں ہیں، مخلوقات کی تخلیقات ابھی نہیں ہوئی ہیں، اللہ تبارک و تعالی نے اس سے 50,000 سال پہلے ساری تقدیر کو لکھ دیا ہے جو لوح محفوظ میں ہے۔ لوح محفوظ ہم سنتے ہیں قرآن مجید میں نا، فی لوح محفوظ، تو یہ ساری کی ساری چیزیں اللہ نے 50,000 سال پہلے زمین و آسمان کی تخلیق سے لکھ دیا ہے، یہ ذہن میں رکھیں آپ۔ اب تقدیر کو سمجھنے کے لیے اہل علم نے اس کے مراتب بیان کیے ہیں، درجات بیان کیے ہیں، اس کو سمجھنا بھی ضروری ہے، بنیادی نکات ہیں۔ سب سے پہلے تقدیر کے مراتب میں پہلا رتبہ جو ہے علم ہے۔ کیا مطلب علم کا؟ مطلب یہ ہے کہ ہر چیز کا علم، ہر چیز کا علم پہلے سے اللہ تعالیٰ کو ہے، یہ علم، اس کو یاد رکھنا، ہر چیز کا علم پہلے ہی سے اللہ تعالیٰ کے پاس ہے، یہ تقدیر کا پہلا درجہ ہے۔ دوسرا ہے کتابت، یعنی ہر وہ چیز جس کا علم اللہ تعالیٰ کو پہلے سے ہے اللہ نے اس کو لکھ رکھا ہے، تحریر کر رکھا ہے۔ دو باتیں ہو گئیں، پہلی چیز ہر چیز کا علم، کون کب پیدا ہوگا، بیمار ہوگا، کیا کمائے گا، کہاں مرے گا، کیا ہوگا، کیا نہیں ہوگا، یہ ساری چیزوں کا علم اللہ تعالیٰ کو پہلے سے ہی ہے،
एक इल्म और दूसरा जो है किताबत, यानी जिस चीज़ का इल्म अल्लाह ताला को पहले से ही है, अल्लाह ने उसको लिख भी रखा है, तहरीर में ला लिया है उसको। दो, तीसरी चीज़ है मशीयत, जो अल्लाह के इल्म में है, जो अल्लाह ने लिख रखा है। अब तीसरे नंबर पर मशीयत, अल्लाह की अब चाहत होती है, अल्लाह का इरादा होता है कि अब वो जाहिर हो, जो इल्म में है, जो लिखा हुआ है। अब तीसरा मशीयत है, तो अब अल्लाह की चाहत हो रही है कि वो जाहिर हो, तीसरा नुक्ता। चौथा नुक्ता है खल्क, यानी तख्लीक, जाहिर हो जाना। तो यानी अल्लाह के इल्म में जो है, जो किताबत में है, जो अब अल्लाह की चाहत हो रही है, इरादा हो रहा है कि जाहिर हो, तो खल्क, चौथा नुक्ता, अब वो जाहिर हो जाती है। इसको एक मिसाल से हम समझें, जैसे मिसाल के तौर पर आज क्या तारीख है, आने वाली 15 तारीख को या आने वाली 30 तारीख को फलां शख्स पैदा होगा, अब्दुल्ला पैदा होने वाला है। ये अल्लाह के इल्म में है पहले से, इल्म अल्लाह के इल्म में पहले से है कि आने वाली 30 तारीख को अब्दुल्ला पैदा होगा, और अल्लाह के इल्म में भी है, और उसको फिर किताबत में भी रखा है, लिख भी लिया है कि आने वाली 30 तारीख को वो अब्दुल्ला पैदा होगा। इल्म भी है, किताबत भी है। मशीयत, अब दिन करीब आया, 30 तारीख आ गई, वक्त आ गया, तो अब अल्लाह का इरादा हो रहा है, अल्लाह की मशीयत हो रही है कि अब वो पैदा हो जाए, तीसरा मशीयत। फिर खल्क, फिर जो पैदा हो जाता है, अल्लाह का हो बंशी, अल्लाह की चाहत होती है, वो पैदा हो जाता है। तो ये खल्क है, ये चार मरातिब हैं तकदीर के, इल्म है, किताबत है, मशीयत है और खल्क है। इन चीज़ों को जहन में रखना चाहिए। अच्छा, अब इसके अलावा अगर आप तकदीर के बारे में देखेंगे, जो बुनियादी निकात हैं अहले इल्म ने आसानी से समझाने के लिए तकदीर की कई किस्में बताई हैं, कहीं 5 लिखा है किसी ने, कहीं 6 लिखा है किसी ने, लेकिन मैं आपके सामने जो आसानी से समझने वाली चीज़ है, समझने के लिए उसकी चार किस्में अहले इल्म में लिखी हैं, जो बड़ी आसानी से समझ में आने वाली है कि तकदीर 4 तरह की होती है। तकदीर की 4 किस्में हैं। एक तकदीर है तकदीर अज़ली, किसे क्या कहते हैं, तकदीर अज़ली, अज़ल से जिसको होती है, इब्तदा से अज़ली, तकदीर अज़ली, यानी ये वही तकदीर है जो मैंने भी आपको हदीस सुनाई अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की, कि आसमान और ज़मीन के पैदा होने से कितने साल, 50,000 साल पहले अल्लाह ने लिख रखा है इंसानों की तकदीर को, तो ये वही तकदीर है तकदीर अज़ली, एक तकदीर। दूसरी तकदीर है तकदीर उमरी, हर इंसान की अपनी तकदीर, हर इंसान की अपनी पर्सनल तकदीर, हर इंसान की अपनी ज़ाती तकदीर, उसको तकदीर उमरी कहते हैं, जो अल्लाह ताला लिखता है। कहाँ लिखता है, माँ के पेट में जब बच्चा 120 दिन का होता है, तो जो चीज़ें लिखी जाती हैं उसी में उसकी उम्र भी लिखी जाती है। तो ये दूसरी तकदीर कौन सी हुई, तकदीर उमरी। और तीसरी तकदीर होती है तकदीर सनवी, सनान सन कहते हैं साल को, तीसरी तकदीर है तकदीर सनवी, ये लोहे महफूज में लिखी हुई होती है, साल में एक मरतबा, तकदीर सनवी जो है साल में एक मरतबा इसके बारे में फ़ैसला होता है, जैसे लैलतुल कद्र है ना, ताकरातें जो आती हैं, साल में एक बार ये फ़ैसला होता है, जो कुछ लोहे महफूज में लिखा होता है, तो उसी को तकदीर सनवी कहा जाता है। कहा फ़ीहा युफ़रक़ु कुल्लु अम्रिन हकीम, के हर लैलतुल कद्र की रात में हर साल ये फ़ैसले होते हैं। तो ये तीसरी तकदीर हुई। चौथी तकदीर है तकदीर यौमी, हर दिन का फैसला होता है अल्लाह ताला का, कि आज कौन बीमार होगा, आज कौन शिफा पाएगा, आज कौन सेहतमंद रहेगा, आज किसके साथ कौन सा हादसा होने वाला है, ये हर दिन का फैसला, इसको तकदीर यौमी कहा जाता है। जैसे कि अल्लाह ने फरमाया कुल यौमिन हुआ फी शान, कि हर दिन एक फैसला होता है, ये तकदीर यौमी है। ये 4 किस्में हैं तकदीर की। कोई बताएगा, रिपीट करेगा, तकदीर अज़ली, तकदीर उमरी, तकदीर सनवी और तकदीर यौमी, 4 तकदीर। अच्छा, ये हो गया। अब इसके अलावा एक और नुक्ता है जो जहन में रखना है, जैसे कि कहा जाता है ईमानियात के बाब में अच्छी और बुरी तकदीर पर ईमान रखना, इसका क्या मतलब है, तकदीर अच्छी हो बुरी हो इस पर ईमान रखने का मतलब क्या है। तो तकदीर का जहाँ तक मामला है, तकदीर अल्लाह का फैसला होने के एतबार से, अल्लाह का फैसला होने के एतबार से तकदीर
सरापा खैर है, महज खैर है, इसमें शर नहीं है। इस नुक्ते को ध्यान में रखना कि जब बात अल्लाह के फैसले की आए तकदीर के मामले में कि अल्लाह का फैसला है, अल्लाह के फैसले, अल्लाह का फैसला होने के एतबार से बात की जाए तो उसमें शर नहीं होता है, सरापा खैर होता है, महज खैर है वो तकदीर। अलबत्ता तकदीर का मामला जब इंसान से जुड़ जाता है, जब इंसान से उसका ताल्लुक बन जाता है तो वहाँ तकदीर अच्छी भी होती है और बुरी भी होती है। जैसे किसी के बारे में ये आ गया कि किसी इंसान के हक में फैसला हो गया बीमारी का, ये बुरी तकदीर है। किसी के हक में फैसला हो गया सेहत का, ये अच्छी तकदीर है। तो इस तरीके से अच्छी और बुरी तकदीर का ये एक नुक्ता है कि तकदीर अल्लाह के फैसले के एतबार से महज खैर होता है, उसमें शर नहीं होता। जब इंसान से जुड़ता है मामला तकदीर का तो वहाँ खैर भी होता है और शर भी होता है। एक और नुक्ता तकदीर के हवाले से कि आम तौर पर जो हम कहते हैं कि दुआ करने से तकदीर बदल जाती है, इसका क्या मसला है? ला यरद्दुल कद, ला यरद्दुल कद इल्ला दुआ, कि तकदीर दुआ से बदल जाती है ये हम सुना करते हैं और हदीस में भी वारिद है। तो इसका क्या मतलब है? तकदीर की जैसे मैंने भी किस्में बयान की, समझाने के लिए चार किस्में बताई गई हैं, लेकिन उसके अलावा इजमाली तौर पर, मुजमल तौर पर अहले इल्म ने दो तकदीर बताई है, एक तकदीर मुबरम है और एक तकदीर मुअल्लक है। इसको समझना है, एक तकदीर मुबरम, मुबरम तकदीर किसे कहते हैं? ये वही तकदीर है जो लोहे महफूज में है, ये तकदीर मुबरम है, इसमें जो कुछ लिखा हुआ है ये नहीं बदलता है, ये नहीं टलता है। तकदीर मुबरम जो है ये नहीं बदलेगी ना ये टलेगी, चाहे वो दुआ के ज़रिए से हो या सिला रहमी के ज़रिए से हो, ये नहीं बदलेगी तकदीर मुबरम। दूसरी तकदीर जो है तकदीर मुअल्लक है, जो अल्लाह तबारक व तआला ने अपने फरिश्तों के हाथों में जो सहीफ़े दिए हैं, फरिश्तों के हाथों में जो सहीफ़े हैं, उन सहीफ़ों में जो तकदीरें लिखी हुई हैं इंसानों की, उस सहीफ़े में तब्दीली मुमकिन है, ये तकदीर मुअल्लक है। यानी इस तकदीर में क्या होता है, जो तकदीर मुअल्लक है इसमें दोनों ऑप्शन होते हैं कि अगर फला शख्स सिला रहमी करेगा तो उसकी उम्र 70 साल होगी, और अगर वो सिला रहमी नहीं करेगा उसकी उम्र 50 साल होगी, अगर वो दुआ करेगा तो उसकी उम्र इतनी होगी, दुआ नहीं करेगा तो ये होगा, दुआ करेगा तो मुसीबत टलेगी, नहीं दुआ करेगा मुसीबत नहीं टलेगी। ये तकदीर मुअल्लक है, इसमें लिखा हुआ है, जैसे कि अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है यमहुल्लाहु मा यशाउ व युसबित व इन्दहु उम्मुल किताब, अल्लाह जो चाहता है मिटा देता है और जो चाहता है बाकी रख है। और ये किसमें होता है, कौन सी तकदीर में होता है? तकदीर मुअल्लक में होता है, तकदीर मुबरम में नहीं हो, तब्दीली नहीं होती है। इस चीज़ को जहन में रखना चाहिए। अच्छा, इसके अलावा एक और बात, एक अहले इल्म ने, सलफ सालहीन ने एक बात लिखी है कि अल कदर हुज्जतुन फिल बासिया वलैस हुज्जतुन फिल, अल कदर हुज्जतुन फिल मुसीबा वलैस हुज्जतुन फिल मासिया, कि तकदीर जो है इसको दलील बनाओ मुसीबतों में, हुज्जत बनाओ मुसीबतों में। कैसे? जैसे आदमी बीमार हो गया तो ये कहा जाए कि मेरी तकदीर में लिखा हुआ था मैं बीमार हो गया, कोई हादसे का शिकार हो गया, मेरी तकदीर में अल्लाह ने लिखा था मैं हादसे का शिकार हो गया, रंज आ गया, गम आ गया, दुख आ गया, तकलीफ आ गई, मेरी तकदीर में लिखा हुआ था मेरे साथ ऐसा होगा तो ऐसा हो गया। और ऐसा कहना, ऐसा समझना आयन तकाज़े ईमान है, यही असल ईमान है, यही अल्लाह को मतलूब है कि कोई भी हादसा हो जाए, कोई भी तकलीफ हो जाए, एक मुसलमान ये कहकर गुजर जाए ये मेरी तकदीर में मेरे रब ने लिखा हुआ था इसलिए ऐसा हो गया है। अल कद्र हुज्जतुन फिल मुसीबा, तो तकदीर को मुसीबत में हुज्जत बनाया जाएगा, दलील बनाई जाएगी, लेकिन मासियत में, नाफरमानी में, गुनाह के काम में तकदीर को दलील नहीं बनाया जाएगा। जैसे कि एक आदमी शराब पी रहा है, क्यों शराब पी रहे हो भाई, मेरी तकदीर में लिखा हुआ है। एक आदमी नमाज नहीं पढ़ रहा है, नमाज क्यों नहीं पढ़ रहे हो, मेरी तकदीर में लिखा हुआ है नमाज नहीं पढ़ूंगा।
एक आदमी जो है झूठ बोल रहा है, क्यों झूठ बोल रहा है, मेरी तकदीर में लिखा हुआ है झूठ बोल रहा हूँ। एक आदमी चोरी कर रहा है, क्यों चोरी कर रहा है, मेरी तकदीर में लिखा हुआ है चोरी करूँगा। इसमें तकदीर को दलील बनाना जायज नहीं है। चोरी क्यों कर रहा है, तकदीर में लिखा। उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़माने में एक शख्स ने चोरी की और उमर ने पूछा क्यों चोरी किए भाई, मेरी तकदीर में लिखा हुआ था इसलिए मैंने चोरी की। अच्छा, तुम्हारा हाथ भी कटेगा या तुम्हारी तकदीर में लिखा हुआ है, हाथ कटेगा तुम्हारा। यानी कहना यह है कि मासियत में, अल्लाह की नाफरमानी में, गुनाह के काम में तकदीर को दलील और हुज्जत नहीं बनाया जाएगा। बात समझ आ रही है आप लोगों को, डिफिकल्ट तो नहीं हो रहा, मैं आसान बना के पेश कर रहा हूँ ताकि समझ में आ जाए। अच्छा, इसके अलावा तकदीर का अगर कोई शख्स इनकार करता है, तकदीर का इनकार करने वाला कैसा होगा, तो कहा तकदीर का मुनकर या तकदीर का इनकार करने वाला खुल्लम खुल्ला कुफ्र कर रहा है, सरीह कुफ्र का मुर्तकिब हो रहा है तकदीर का इनकार करने वाला। मेरे भाइयों, आदमी नमाज पढ़ रहा है, रोज़े रख रहा है, ज़कात दे रहा है, सदका तो खैरात भी कर रहा है, सारी नेकियां कर रहा है, लेकिन उसका तकदीर पर ईमान नहीं है, तकदीर का इनकार कर रहा है, तो कहा कि ये सरीह कुफ्र है, सरीह कुफ्र है। मैं आपको बताऊं कि सबसे पहले तकदीर का इनकार किसने किया, किसी को पता है? बसरा में एक शख्स था माबद अल जोहनी के नाम से, सहाबा के ज़माने में माबद अल जोहनी के नाम से बसरा में एक शख्स था, उसने तकदीर का इनकार कर दिया। वो क्या करता था, मामलात के इल्मी मसाइल में बड़ी गहराई में जाया करता था, उसने तकदीर का इनकार कर दिया। जब इनकार किया तो उस वक्त बसरा में यहया बिन यामर और हमैद इब्ने अब्दुर्रहमान, ये दो शख्स थे, इन्होंने ये कहा कि हम जब मक्का जाएंगे तो वहाँ किसी सहाबी से मुलाकात करके इस बारे में सवाल करेंगे। तो ये दोनों हज के मौसम में मक्का आए और मक्का आने के बाद वहाँ पर इनकी मुलाकात अब्दुल्ला इब्ने अमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से होती है और उन्होंने सारा वाक़िया सुनाया कि हमारे इलाके बसरा में माबद अल जोहनी नाम का एक शख्स है जो तकदीर के बारे में ऐसा ऐसा कह रहा है, आप क्या कहते हो? तो इब्ने उमर ने कहा, क्या कहा, मैं उससे बरी हूं, वो मुझसे बरी है, और अल्लाह की कसम है अगर ये उहद पहाड़ के बराबर सोना खर्च कर दे तो भी उसका ये सदका काबिले कबूल नहीं होगा जब तक कि वो तकदीर पर ईमान ना रख ले। यानी तकदीर पर ईमान जरूरी है। ये बताने के बाद अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जिसे जिब्रील सुनाई, जिससे जिब्रील अलैहि सलाम आ करके अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ईमान के बारे में सवाल करते हैं और अल्लाह के नबी ने जवाब दिया था, अल्लाह पर ईमान, फरिश्तों पर ईमान, रसूलों पर ईमान, इला आखिरी, जिसमें यह है अच्छी और बुरी तकदीर पर ईमान लाना चाहिए, यही हदीस सुनाई गई। अच्छा, एक और बात गौर करने की बात है, बाज़ लोग ये समझते हैं कि सब कुछ तकदीर में लिखा हुआ है तो हमको करने की क्या ज़रूरत है ना, इस तरह से भी लोग ख्याल रखते हैं। तो तकदीर का मतलब ये हरगिज़ नहीं है कि हम तदबीर ना करें, अमल ना करें, ऐसा नहीं होना चाहिए। बाज़ लोग ये समझते हैं और अमल करना छोड़ देते हैं कि मेहनत करने की क्या ज़रूरत है, अमल करने की क्या ज़रूरत है, हमारी तकदीर में जो लिखा है वो होकर रहेगा, अमल क्यों करें हम। तो याद रहे, तकदीर कभी भी तदबीर के रास्ते में रुकावट नहीं बनती है, तकदीर कभी भी तदबीर के रास्ते में रुकावट नहीं बनती है। इंसान को तदबीर करते रहना चाहिए, इंसान को मेहनत करना है, इंसान को कोशिशें करना है, इंसान को जद्दोजहद करना है। क्यों? इसलिए कि कोई इंसान नहीं जानता है कि उसकी तकदीर में क्या लिखा है, मैं भी नहीं जानता मेरी तकदीर में क्या लिखा है, आप भी नहीं जानते हैं आपकी तकदीर में क्या लिखा है। इसलिए तकदीर को बहाना बना करके अमल से जी चुराना ये दुरुस्त नहीं है। तकदीर का बहाना बनाकर ये कहना कि अमल की जरूरत नहीं है, ये गुरूरे नफ्स है, नफ्स का धोखा है और आप परेशान हो जाओगे आखिरत में। ये तकदीर का मसला बड़ा नाजुक तरीन मसला है, इसे बहाना बनाकर अमल से दूर रहना ये दुरुस्त नहीं है, ये फरेब है, नफ्स का धोखा है। एक मरतबा सहाबाए किराम ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, तदबीर की बात हम कर रहे हैं,
लोग तदबीर नहीं करना चाहते हैं तो कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, सहाबा इकराम, अल्लाह के नबी हम रुखिया करते हैं, कभी जादू हो गया, ये हो गया, रुखिया करते हैं, ख़ुद से हम कर लेते हैं या दवा वगैरह इलाज वगैरह करते हैं, तो क्या ये तकदीर को बदल सकती है या तकदीर के मुनाफी काम है ये तदबीर करना? तो प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है मेरे सहाबा, हिया मिन अक़दारिल्लाह, ये अल्लाह की तकदीर का हिस्सा है, तुम इलाज करते हो, दवा करते हो, रुकिया करते हो, ये भी तकदीर ही का एक जुज है, तकदीर ही का एक हिस्सा है, लिहाजा तकदीर को बहाना बनाकर तदबीर न करना, अमल न करना, जी चुराना अमल से, ये सही चीज नहीं है। आपको मालूम है कि उमर फारूक रजी अल्लाह तआला जब मुल्के शाम गए थे और वहां से उनको अमवास शहर जाना था, अमवास शहर के रास्ते में थे, पता चला कि अमवास में ताउन की वबा फैली हुई है, ताउन की बीमारी फैली हुई है, तो उमर फारूक रजी अल्लाह तआला ने फैसला ले लिया और कहा कि हम अमवास नहीं जाएंगे, वापस लौट जाएंगे, और वापस हो गए। तो कहने वालों ने कहा क्या अफिरार बिन कदरिल्लाह, ऐ अमीरुल मोमिनीन, क्या आप अल्लाह की तकदीर से भाग रहे हो, अल्लाह की तकदीर से भाग रहे हो? काला नाम, काला उमर नाम, हाँ, मिन कदरिल्लाह इला कदरिल्लाह, मैं अल्लाह की तकदीर से अल्लाह की तकदीर की तरफ जा रहा हूँ। ये कहकर उन्होंने खामोश कर दिया। बाद में अब्दुर्रहमान इब्ने औफ रजी अल्लाह तआला अन्हु ने एक हदीस सुनाई जो उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनी थी और अब्दुल उमर बिन खत्ताब से कहा कि आपने जो फैसला लिया है कि हमें अमवास में दाखिल नहीं होना है, ये आपका सही फैसला है, हदीस की रोशनी में फैसला है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह फरमाया है जहां पर कोई ऐसी वबाई अमर्ज दाखिल हो जाए, ताउन वगैरह की बीमारी दाखिल हो जाए, ऐसे शहर में दाखिल नहीं होना चाहिए, वहां के लोगों को बाहर नहीं आना चाहिए, बाहर वालों को अंदर नहीं जाना चाहिए, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है और ये तदबीर है, ये तदबीर है, तदबीर करना दुरुस्त है, तदबीर तकदीर के और तकदीर में रुकावट नहीं बनती है। इसलिए जो लोग ये समझते हैं कि हमारी तकदीर में लिखा हुआ है, जो लिखा हुआ है वह होगा, हमको अमल की ज़रूरत नहीं है, तो ये गलत है। हमको अमल करना, आपको क्या मालूम आपकी तकदीर में क्या लिखा हुआ है, आपको क्या मालूम अच्छा लिखा हुआ है बुरा लिखा हुआ है, आपको तो बस करना ही है, अमल करते रहना है। तो लेकिन बाज़ लोगों ने इस तदबीर को क्या कहा है कि बाज़ इसको तकदीर के मुकाबले में खड़ा करते हैं, ये दुरुस्त नहीं है। एक और नुक्ता बताना है आपको, तकदीर पर जो ईमान है ना मेरे भाइयों, तकदीर पर ईमान ये हमें मजबूती अता करता है, हमारे ईमान को मुस्तहकम करता है, और ये इतना बड़ा सहारा है तकदीर पर ईमान मुसलमानों के पास, ये सहारा किसी और कौम के पास नहीं है। कोई हादसा हो जाए, कोई नुकसान हो जाए, हादसात बहुत आते हैं सारी ज़िंदगी में, नुकसानात होने लगते हैं, तो जो मुसलमान नहीं है वो हादसों का शिकार हो करके सदमे में जीता है, पूरी ज़िंदगी टेंशनों में गुजार देता है। जिसका तकदीर पर ईमान नहीं है वो हादसात मुसीबतों को जब झेलता है तो पूरी लाइफ टेंशन में गुजार देता है, सदमे में गुजार देता है। लेकिन एक मुसलमान जिसका तकदीर पर ईमान होता है, अल्लाह अकबर, मुसलमान को ये तकदीर संभलने का मौका देता है, संभलने की ताकत देता है। ईमान बिल कद्र मुसलमान को हौसला फराहम करता है, हर नुकसान को मुसलमान अल्लाह का फैसला मानकर तस्लीम कर लेता है और कहता है कद्दर अल्लाहु मा शा व फअल, कि अल्लाह ने जो लिखा था हमारे नसीब में वो हो गया, ये सुन्नत है और यही समझ लीजिए कि इम्तिहान है हमारा। समझ रहे हैं, समझ में आ रही बात, कि ये तकदीर पर ईमान इंसान को सहारा अता करता है। हादसा हो गया, चंद दिन तक वो ताज़ा रहता है, अल्लाह की तकदीर पर राजी हो करके मुसलमान आगे बढ़ जाता है, अपनी ज़िंदगी आगे गुजारने लगता है। लेकिन जिसका तकदीर पर ईमान नहीं है वो पूरी ज़िंदगी इसी टेंशन में जीता है और टेंशन में जी जी कर अपने आप को हलाकान कर लेता है। एक और नाजुक मसला है तकदीर के बाब में, कि तकदीर का जो मसला है मेरे भाई, ये बड़ा नाजुक तरीन मसला है। इस मामले में हमें और आपको ज़्यादा बहस व मुबाहसा नहीं करना चाहिए, ज़्यादा सवाल जवाब नहीं करना चाहिए। खामखा की बहसों में उलझोगे, भटक जाओगे, गुमराह हो जाओगे। अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा अपने हुजरे से जब बाहर निकले तो क्या देखते हैं कि सहाबा-ए-किराम तकदीर के मामले में बहस कर रहे हैं।
तकदीर के मामले में सहाबा उलझे हुए हैं, बहस कर रहे हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सख्त गुस्से में आ गए। इतना गुस्सा आया आपको कि आपका चेहरा सुर्ख हो गया गुस्से से, और हदीस में आता है कि ऐसा सुर्ख हो गया आपका चेहरा कि ऐसा मालूम हो रहा था कि नबी के चेहरे पर कोई अनार का दाना निचोड़ के राल डाल दिया हो, ऐसे गुस्से में आए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब सहाबा इकराम तकदीर के बारे में बहस कर रहे थे तो आपने उनको तंबीह की और सहाबा को नसीहत फरमाई कि देखो तकदीर के मामले में उलझा ना करो, ना उलझो ना उलझाओ, जो कुछ किताब व सुन्नत में वारिद है उसी पर इक्तफा कर लो। यही असल तस्लीम और रिजा का सबूत देना है, यही तो असल ईमान है, यही तो तुम्हें तस्लीम करना है, राजी होना है अल्लाह के फैसले पर। लिहाजा यहाँ पर तुम्हें उलझने की ज़रूरत नहीं है। एक बात और, एक दो बात बता के बाद ख़त्म। नुक्ता ये है कि तकदीर का मसला जो है या तकदीर का जो मौजू है मेरे भाई, ये ऐसा मौजू है कि अगर अकली तौर पर, अकली नाहिए से आप अगर ये सोचो कि तकदीर से मुतालिक मेरे में जो सवालात आ रहे हैं मुझे उसका जवाब 100% मिल जाना चाहिए, अगर अकली एतबार से आप ये सोचो कि मेरे सवालों का 100% जवाब ऐसा मिल जाए जिससे मैं मुतमईन हो जाऊं, ये नामुमकिन है, ये नहीं हो सकता है। जितने सवालात हैं सारे सवालात के जवाबात आपको मिल जाएं और इत्मीनान बख्श मिल जाए, ये मुमकिन नहीं है। तकदीर का मसला ऐसा मसला ये मुमकिन नहीं है। इसमें बस हमें राजी रहना है अल्लाह के फैसले पर, यही हमारा असल इम्तिहान है ये तस्लीम का, रिदा का। इसलिए राजी रह जाना है, खामोश रह जाना है। अली इब्ने अबी तालिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से तकदीर के बारे में पूछा गया, किससे? अली इब्ने अबी तालिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से। कितना प्यारा जुमला कहा है देखो, इन्होंने तकदीर के बारे में जब इनसे पूछा गया तो इन्होंने क्या जवाब दिया, बहरुन अमीकुन ला तलिजु, अल्लाहु अकबर, बहरुन अमीकुन ला तलिजु, कि ये तकदीर बड़ा गहरा समंदर है, इसमें दाखिल होने की कोशिश ना करो। तकदीर ये बहुत बड़ा गहरा समंदर है, इसमें दाखिल होने की कोशिश ना करो। व तरीकु मुस्लिमुन फला तसलिक तसलुकु, और ये बड़ा तारीक रास्ता है, बड़ा अंधेरों वाला रास्ता है तकदीर का रास्ता, इसमें चलने की कोशिश ना करो। ये अली इब्ने अबी तालिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बयान फरमाया। उलमाए सलफ़ ने अकीदे की किताबों में ये बात लिखी है कि अल-क़द्रु सिर्रु मिन असरारिल्लाह तआला, कि तकदीर ये अल्लाह के राजों में से एक राज है। इस सिलसिले में लम यतली अलैहि मलक मुकर्रबा वला नबी मुरसला, तकदीर के बारे में ना किसी नबी को मालूम है, ना किसी रसूल को मालूम है, ना कोई करीबी फरिश्ते को भी मालूम है कि तकदीर है क्या चीज़। तो इसके बारे में सारी तफसीलात किसी को नहीं पता है, बल्कि ये कहा सिर्रु मिन असरारिल्लाहि तआला, ये तकदीर अल्लाह के राजों में से एक राज है, इसमें ज़्यादा उलझने की ज़रूरत नहीं है, और अगर उलझोगे गुमराह हो जाओगे। तकदीर के बाप में उलझने की वजह से दो फिरके वजूद में आए जो गुमराह हो गए। एक फिरका कदरिया है जिसने सिरे से तकदीर का इनकार कर दिया कि तकदीर वकदीर कोई चीज नहीं है, सिरे से इनकार कर दिया, ये फिरका गुमराह हुआ, कदरिया बना, और इसके इसका रिएक्शन ये हुआ कि एक फिरका मुर्जिया के नाम से वजूद में आया जिसने ये कहा तकदीर तो है, लेकिन उसने ये कह दिया कि इंसान मजबूर है पूरी तरह से, अल्लाह ने जो लिखा है वैसे ही इंसान को करना है, यानी इंसान मजबूर है, अब जो कुछ उसको उसके बारे में तय किया गया है उसे वही करना है। यानी ये मुर्जिया फिरका वजूद में आकर के इंसान से इख्तियार को छीन लिया और उसको मजबूर महज बना दिया, जबकि ये अकीदा है अहले सुन्नत वल जमात का दोनों के दरमियान, ना तो तकदीर का इनकार है ना ही ये है कि इंसान मजबूर है, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को बता दिया है कौन सा रास्ता सही है कौन सा रास्ता गलत है, अब तुम्हें इख्तियार करना है। तो बहरहाल तकदीर का मसला मेरे भाई बड़ा नाजुक तरीन मसला है। मैंने बड़ी वजाहत के साथ जो बुनियादी बातें हैं इख्तिसार के साथ आसान अल्फाज में समझाने की कोशिश की है। बस हमारा ईमान होना चाहिए कि छः चीज़ों में से छः अरकान जो है ईमान के, उसमें से एक ये है अच्छी बुरी तकदीर पर ईमान लाना, हमें उस पर ईमान लाना है, अल्लाह के हर
ہر فیصلے پر راضی رہنا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کا ایمان مستحکم بنائے، مضبوط بنائے، اور غیبیات پر ایمان کی جہاں تک بات ہوتی ہے، اے اللہ یقیناً شک و شبہ کا دائرہ بھی آتا ہے، لیکن اے اللہ تو ہماری حفاظت فرما اور پختہ ایمان والا بنا، ہمارا ایمان بالجزم ہو، اس میں ذرا بھی شک و شبہ کی گنجائش نہ ہو۔ اللہ ہمیں دنیا میں عزت کے ساتھ رکھنا، خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر پر ہو۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔